अगली कहानी शुरू होती है थिएटर से। अब सोचिए कि राम वर्मा एक सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री के बाद एक प्राइवेट कंपनी में महज एक क्लर्क, पर अगर उसकी जिंदगी में उसे किसी चीज के प्रति लगाव था तो वो था सिर्फ और सिर्फ थिएटर। तो फिर क्या, उस रात उस थिएटर की सबसे बेहतरीन नकदी टोटल किसी से खरीद ली, और जैसा ही किस्मत ने चाहा था उस रात उस थिएटर में एंट्री हुई राम के बॉस यानी उस कंपनी के मैनेजर प्रताप सिंह।
मिलता ना सर तो मैं पक्का रहूंगा। पर राम अपने दिमाग में से बात को निकाल नहीं पा रहा। अब राम ने इस पूरी घटना को अपने दिमाग में दोबारा चलाया, लेकिन इस बार उस घटना में कुछ खास था। हालांकि घटना वही थी, पर इस बार राम के दिमाग में स्लो मोशन सी हो रही थी, जैसे एक शराबी दुनिया को देखता है ना, धीरे धीरे हौले हौले, ताकि वो पूरी उस घटना का ढंग से मुआयना कर सके। बहुत ही बढ़िया था। और तुम्हें कैसा लगा? काफी अच्छा। एक्टिंग और डायरेक्शन तो लाजवाब थी। अल्टीमेट। अरे एक्सक्यूज मी सर। कौन है? सर। अरे कौन अरे है? सर मैं हूँ, इट्स राम सर। अरे तो भाई है ना, जिसने आपसे छीका था, तो स्नीजर। अरे नहीं नहीं, अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सारी की सारी चीख बाहर निकाल के आया हूँ। ये देखिए मेरे रुमाल सारी बाहर है। पर सर एक बात है जो मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रही है। और वो क्या? वो आपका सर आप ऐसे कैसे जा सकते हैं बाहर? थूकी आप। अरे जवान से भूल जाओ, छोटी सी भूल। हाँ, और मुझे ये बता, तुम्हें प्ले अच्छा लगा या नहीं? अच्छा बोल रहे हैं। अरे सर बहुत ही अच्छा था, बहुत ही अच्छा। मैं तो कहता हूँ इतना भूल के तो अपनी लाइफ में नहीं आते। बहुत बढ़िया था। और वो क्या चीज जो तुम्हें सबसे ज्यादा पसंद आई? वही सर, जब मैं आप पे चीखा था। वो माफी के काबिल नहीं था, पर चलो मेरे साथ। लगता है आज बारिश होने वाली है। मैं नहीं चाहता मेरा सर दोबारा गिरा। आज के बाद किसी को भी अपने पर छीकने मत देना। आपको ऐसी ऐसी चीज बोला जिसमें छीका जाए। बर्बाद हो गया। मैं बर्बाद हो गया काव्या, मैं बर्बाद हो गया। मेरी तो नौकरी गई समझो काम से। पक्का निकाल देंगे मेरे को। नहीं राम, तुम चिंता क्यों करते हो? वैसे एक छीकी तो थी, छोटी सी तो बात थी। तुम भूल जाओ इस बात को। अभी भूल गए होंगे। तो भूल गए होंगे ना? नहीं, हाँ भूल गए होंगे। राम के मैनेजर से मुलाकात कुछ ऐसी रही जिसे वो चाह कर बुला नहीं पा रहा, तो वो दोनों इसी घबराहट में अपने घर की ओर चले। काव्या, काव्या, क्या हुआ? मैं सोच रहा हूँ अगर मैं मैनेजर साहब को कोई तोहफा दूं, जैसे कि पंजाबी सलवार। सलवार नहीं, शेरवानी होती है। राम के मैनेजर से मुलाकात कुछ ऐसी रही जिसे वो चाह कर भी बुला नहीं पा रहा। अरे यार ये मेरे साथ ही होना था। मैं उस थिएटर में गया ही क्यों? अरे गया तो उस मैनेजर के साथ क्यों बैठा? ये चलो चला भी गया तो अपने दोस्तों के साथ चला जाता। वो तो एक दूसरे पर छींकना पसंद भी करते हैं। हमने छींका, सॉरी बोला, बात वही खत्म। कोई बात नहीं राम, छोटी सी तो बात थी। भूल जाओ तुम इस बात को। नहीं, अगर मैं मैनेजर साहब को फोन करूं और उन्हें प्यार से इत्मीनान से सारा मामला समझाऊं तो मुझे पक्का माफ कर देंगे। क्यों नहीं वापस याद दिलाना चाहते हो? बताओ अभी तक गए हो? नहीं, अगर मुझे एक अच्छा इंसान बनना है तो मुझे इसी तरह सोचना पड़ेगा। और इस दिन सुबह की मैनेजर से मुलाकात, सुबह से वो ऑफिस में लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, तो राम के वहां पहुंचने से पहले वो कुछ 50-60 लोग मिल चुके होंगे। जनाब राम सुबह से लेकर दोपहर तक उनके ऑफिस के बाहर इंतजार करता। नेक्स्ट प्लीज। मैं नेक्स्ट नहीं हूँ सर, मैं आखिरी हूँ। अच्छा, तुम्हारी याचिका क्या है? मेरी कोई याचिका नहीं है सर। तो आप मेरा वक्त बर्बाद कर रहे हो। अरे सर, आपने मुझे पहचाना नहीं। हम कल मिले थे। मैं वही जिसने आप पे छींका था सर। तो अब क्या चाहते हो? गॉड ब्लेस यू। अरे नहीं सर, मैं तो आपको सिर्फ ये बताने आया हूँ कि झील के पीछे कोई राजनीतिक या आसमानजनित तरीके की प्रेरणा नहीं थी। मम्मी कसम सर, मम्मी कसम, वो तो महज़ अहिंसक कार्य था भगवान का। और मैं आज भी उस दिन को सोचता हूँ जिस दिन मेरे चेहरे पे एक घमंड बन के आया, जिसने ये सब कुछ करा धरा है। हाँ सर, अगर
इस मूर्खता के लिए सजा देनी ही है तो मत दीजिए इस भोले भाले शरीर को। सजा देनी ही है तो इस नाक को दीजिए सर, इस नाक को। मैं तो कहता हूँ इसे काट के वोल्डेमॉर्ट की नाक बना दीजिए सर। कुछ भी कीजिए पर मुझे माफ कर दीजिए सर। मैं आपसे नाराज नहीं हूँ। मेरे पास बस आपकी नेजल प्रॉब्लम्स के लिए वक्त ही नहीं है। आप ऐसा कीजिए, ठंडा पानी या गर्म पानी जो भी आपको पसंद आए उससे नहा लीजिए और मुझे माफ कीजिए। सुबह से ये चपड़ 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 सुन के पक गया हूँ। God bless you sir, God bless you। आपको भी और आपकी पत्नी को भी कि आने वाले दिन अच्छे जाए और उस दिन की रात उस दिन से भी अच्छी जाए। अब जो रहा जनाब राम को इसके बाद मिली उसे मैं आपको शर्तों में भी बयान नहीं कर सकता। सर सुबह सुबह कोयल आपकी खिड़की पे गाना गाए और सर आपके हाथ में कॉफी का प्याला हो और आप मजे ले रहे हो। जनाब राम खुशी के मारे पागल हो गए और गुनगुनाते और मुस्कुराते अपने घर की ओर चल पड़े। हे भगवान आज मैं बहुत खुश हूँ। और अभी जब वो घर पहुंचा तो उसने सोचा क्या मैं सिर्फ एक मजाक का पात्र बन के रह गया? क्या मैनेजर ने उनकी फीलिंग के साथ जो खिलवाड़ किया था? अरे अगर चीज एक छोटी सी बात थी तो मुझे इतना क्यों तड़पाया? अगर छींक महज एक छोटी सी बात थी तो फिर मैनेजर महोदय ने राम को इतना क्यों तड़पाया? राम अब बहुत गुस्से में था। हाँ, मैं इस वक्त बहुत गुस्से में हूँ। राम अब और भी ज्यादा गुस्से में था। हाँ, मैं इस वक्त बहुत भी ज्यादा गुस्से में हूँ। और फिर काव्या, काव्या, क्या हुआ? अरे मुझे बेइज्जत किया गया है। तुम्हें राम, तुम्हें कौन बेइज्जत कर सकता है? तुम तो इतने भले और इज्जतदार इंसान हो। कौन? मैं बताता हूँ किसने। अरे उस मैनेजर ने। पर उन्होंने क्या किया? साला सुअर की औलाद। उसने मुझे बड़ी चालाकी से बेइज्जत किया। उसने मजबूर किया कि मैं उसके ऑफिस में जाऊं और अपने घुटनों पर बैठकर उससे माफी मांगूं। उससे भी कुछ नहीं, मैं सिर्फ एक बार बढ़ाता हूँ बेवकूफ लग रहा था काव्या। चिंता मत करो राम, सब ठीक हो जाएगा। नहीं नहीं, मैं कल उसके पास जाऊंगा और उसे बता दूंगा कि मैं क्या सोच रहा हूँ। अरे हम गरीब लोगों को आगे आना चाहिए और इस नाइंसाफी के विरुद्ध लड़ना चाहिए। नरक बना दिया इन लोगों ने इस दुनिया को और हमें इसे स्वर्ग बनाना है। एक ऐसा जहां बनाना है जहां सभी नाक मुंह खोल कर छींक सके। हाँ, एक वैसा जहां, और उस जहां की पेंटिंग तुम्हें बहुत खूबसूरत होगी काव्या, बहुत खूबसूरत। और वो सुबह कभी तो आएगी और वो सुबह आ गई। मेरा मतलब द नेक्स्ट मॉर्निंग जनाब राम मैं अपने मैनेजर को बेइज्जत करने के लिए फिर से उसके ऑफिस पहुंचा। अब आप कहेंगे आपने मुझे पहचाना नहीं। क्यों मैनेजर साहब, देखिए मेरे चेहरे की तरफ। ये तुम हो? तुम्हें अंदर किसने आने दिया? सिक्योरिटी, ये क्या है? सिक्योरिटी, ये क्या हो रहा है? हैं? आप मुझे ये पूछ रहे हैं कि ये क्या हो रहा है? अरे खुद आप मैनेजर बने इस कुर्सी पर बैठकर और मुझसे पूछ रहे हैं कि ये क्या हो रहा है? सर, आप भी जानते हैं आज भी इस देश में अमीर गरीब के नाम पे अधर्म हो रहा है। एक वो है जो सेवा करते हैं, एक वो है जो सेवा करवाते हैं, एक वो है जो झुकते हैं, एक वो है जो झुकाते हैं। और आज भी हमारी जिंदगी में कुछ ऐसे पल आते हैं जब हमें बेइज्जत किया जाता है और आप हमसे पूछ रहे हैं कि ये क्या हो रहा है? अरे बेवकूफों की तरह बड़बड़ाना बंद करो। मुझे ये बताओ, तुम चाहते क्या हो? अरे मैं बताता हूँ मुझे क्या चाहिए। मैं तो माफी मांगने आया था उस चीख के लिए। मुझे लगा मैटर क्लियर नहीं हुआ है। वो एक एक्सीडेंट था, कसम से। पागल बेवकूफ, तुम्हें अंदर किसने आने दिया? हाँ? अगर तुम मेरी नजरों के सामने आए तो मैं तुम्हें नौकरी से निकालूंगा। सच है? तुम्हारा नाम क्या है? राम वर्मा। राम वर्मा? तुम तो एक इंसानी बैक्टीरिया हो, कीड़े हो, कीड़े। नहीं नहीं, तुम तो कीड़े से भी मत करो, कॉकरोच के
तुम्हारा फिर कभी ठीक नहीं हो पाया। ये कहानी खत्म हो चुकी है, एक वक्त के लिए सब के लिए, और उसके बाद जो हुआ वो तो होना ही था। राव अपने घर गया, अपना कोट उतारा, सोफे पर बैठा और मर गया। एक मिनट, थोड़ा पीछे जाओ, थोड़ा और पीछे, हाँ थोड़ा सा और पीछे, थोड़ा सा और पीछे, बस। अब सोचिए कि तभी राम की बीवी दौड़ते दौड़ते अंदर आई और बोली, अजी सुनते हो? सुनो तो सही, सुनो ना, हमारी लॉटरी लग गई है, हमारी लॉटरी लग गई है। राम की लॉटरी लग चुकी है। तो लॉटरी के पैसों से राम ने अपनी कंपनी खरीद ली। अरे अब राम अपनी कंपनी का बॉस था और उसका बॉस उसका क्लर्क। अब जब भी राम दुखी होता था ना, उसे कोई परेशानी होती थी, अपने बॉस को बुलाता था, नीचे बैठाता था और उसको छींकता था।